पाजी कॉलेज के ब्यूटी कॉन्टेस्ट में मैं फर्स्ट आई हूँ। शाबाश, ऐसी बातें करनी है, कॉमेडी शो है। आप बुलेट ट्रेन में जाइए, जल्दी पहुंचेंगे, हनीमून को ज्यादा टाइम मिलेगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं। पतंग में कन्नी बांधने में ज्यादा टाइम नहीं लगाना चाहिए, पतंग उड़ाने में ज्यादा टाइम लगाना चाहिए। दिल में है तू, है, आंखों में है तू, हाँ। दिल में है तू, आंखों में है तू, क्या मुंह है आठू। ऐसे ही होते, बच्चे की पैंट वहीं पे चेंज करने लगते हैं, बस उतार के ना, भैया ये वाली छोटी है। दुकानदार ने देखा, कहता पैंट नहीं छोटी, आपका बच्चा बड़ा हो रहा है।